मिट्टू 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 इधर देख रहे हो? देखो मम्मी नीट में क्या हो।
तीस प्लस 30 ध्यान का तो सो इम्पोर्टेंट बुजुर्ग बूथ डालने के लिए कोई बूथ तक पहुंच सकते हैं, विकलांग पहुंच सकते हैं, तो आप वो नहीं पहुंच सकते हैं। ये वक्त जो है वो किसी महान का नहीं है, बल्कि अपने वक्त का इस्तेमाल कर एक मजबूत लोकतंत्र को बनाने का है। एक आप प्रतिपक्ष में तेजस्वी यादव देखिए दिल्ली पहुंच चुके हैं। आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। तेजस्वी यादव आज इंडिया अलायंस के होने वाले बैठक में शामिल होने वाले हैं। दिल्ली पहुंचे एनडीए पर तेजस्वी यादव ने कहा कि इंडिया अलायंस की सरकार बनने जा रही है। इसके साथ 400 पार का दावा चुनाव के पढ़ाई उनको सबक सिखाने के लिए आज काफी तरह का वोट करते हैं लोग अरे क्या ये कहेंगे कि पार्टी हम लोगों का जो बजट है पहले भी हम लोग को होता है तरक्की कौन पहले और अब ये दो 30 प्लस है कि 30 ध्यान का तो सो इम्पोर्टेंट साइकोलॉजिकली ये